जो आप नदी मेरे पीछे देख रहे हो ये है अलकनंदा और ये है भागीरथ। और ये जो संगम आप मेरे पीछे देख रहे हो ना, ये हमारे भारत के सबसे पवित्र नदियों के संगमों में से एक है। इसको बोला जाता है देवप्रयाग संगम। सामने से अलकनंदा आती है और यहाँ से आती है भागीरथ। और यहाँ पर इस पॉइंट पर ये दोनों नदियाँ अपना नाम छोड़ देती हैं और यहाँ से इनको जाना जाता है माँ गंगा। हाँ, वही गंगा नदी जिसको पूरा भारत पूजता है और माँ की तरह प्यार करता है। और यही गंगा हमारे ऋषिकेश की तरफ यहाँ से बहती है। तो मतलब यहाँ जो ये नाम का त्याग करते हैं, यहाँ से गंगा माता की शुरुआत होती है। और ये बहुत ही ज़्यादा पवित्र जगह है। देवप्रयाग में मैं हूँ और ये देखो यार यहाँ के खूबसूरत नज़ारे। और बिल्कुल इस संगम के ऊपर ही एक संस्कृत यूनिवर्सिटी है जो सालों पुरानी है। यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा टूरिस्ट आते हैं और बहुत ज़्यादा मान्यता है। ये रोड जो आप देख रहे हो जिस पर मैं